चेंज के टाइम में क्या सर्दी जुकाम, थ्रोट इन्फेक्शन, फेनिंजाइटिस, वायरल फीवर जैसे बीमारी आपको बहुत परेशान करती है? हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको 3 स्टेप बताऊंगी और 3 इजी सिंपल स्टेप फॉलो करके आप ये सीजन चेंज के टाइम में जितनी भी बीमारी होती है इन सब से आप खुद को प्रोटेक्ट कर सकती है। स्टेप नंबर 1, डेली इनटेक तुलसी लीफ विथ हनी। हम सबको ही पता है कि तुलसी कितनी बेनिफिशियल होती है और हम सबके घरों में तुलसी की प्लांट जरूर होता है और हनी तो होता ही है। तो सुबह उठ के सबसे पहले 2 तुलसी की लीफ लेकर उसे अच्छी तरह से नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए और उसमें ऐड कीजिए 2 टेबलस्पून हनी। और सुबह उठकर पानी पीने के बाद तुलसी को हनी के साथ लीजिए और सीजन चेंज की जितनी भी बीमारी है उससे खुद को प्रोटेक्ट कीजिए और अपने इम्यूनिटी पावर को बहुत ज्यादा इंक्रीज कीजिए। स्टेप नंबर 2, सोने से पहले अपनी पाम में ऑयल लेकर और पैर के नीचे की पोर्शन में ऑयल लेकर अच्छी तरह से रब करके मसाज करना। ये है मस्टर्ड ऑयल जिसमें मैं डाली हूँ एक गार्लिक। आप गार्लिक को क्रश करके भी डाल सकते हैं और इस तरह मैंने गार्लिक ऑयल बना लिया और इसको मैं अब गैस में थोड़ा सा गरम करूंगी, थोड़ा सा हीटेड कर लूंगी। ये गार्लिक ऑयल सर्दी जुकाम के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। अब इसको थोड़ी देर के लिए रख दूंगी और थोड़ा सा ठंडा कर लूंगी और उसके बाद इससे मसाज शुरू करूंगी। अब मैं इस ऑयल को अपने पाम में लूंगी और अच्छी तरह से कुछ देर के लिए रब करते हुए मसाज करूंगी। जब तक मेरा पाम थोड़ा सा गर्म ना हो जाए तब तक मैं मसाज करूंगी। अब मैं इस ऑयल को अपने पैर की फुट की जो सोल है उसमें लगाऊंगी और अच्छी तरह से रब करते हुए मसाज करूंगी जब तक मेरा पैर थोड़ा सा गर्म ना हो जाए। और दोनों फुट की सोल में ही मैं इसको मसाज करूंगी और आप इस मसाज को रात को सोने से पहले ही करना। जब भी मुझे सर्दी जुकाम या कफ एंड कोल्ड की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है मैं इस तरह से ऑयल मसाज करती हूँ सोने से पहले और डायरेक्ट सो जाती हूँ। स्टेप नंबर 3, डेली एक बार अच्छी तरह से गार्गल करना विथ मेडिसिन। ये है होम्योपैथिक मेडिसिन फाइटोलक्का। इसे मैं ऑलरेडी बहुत ज्यादा यूज कर चुकी हूँ जैसे कि आप देख ही सकते हो और इस मेडिसिन की कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अब आप ग्लास में थोड़ी सी ल्यूकम वाटर लीजिए और इस मेडिसिन की 6 से 7 ड्रॉप मिला दीजिए गार्गलिंग के लिए। सीजन चेंज के टाइम में अगर आपको गला खराब होने की या फिर थ्रोट इन्फेक्शन की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है तो ये मेडिसिन आपको बहुत हेल्प करेगी। अब इस मेडिसिन वाले पानी से आप गार्गल कर लीजिए, दिन में 2 बार एटलीस्ट कीजिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। आप गर्म पानी में नमक डाल के भी गार्गल कर सकती है पर मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप इस मेडिसिन से ही गार्गल कीजिए क्योंकि मुझे बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिला है इसे यूज करके और आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन की शॉप में ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और बहुत ही अच्छा एक मेडिसिन है गार्गल के लिए और थ्रोट इन्फेक्शन के लिए। तो ये रहा मेरा 3 घरेलू नुस्खे जिसको फॉलो करके आप सीजन चेंज की टाइम में खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हो। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे इन माय नेक्स्ट वीडियो वेरी सून। बाय बाय।